हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं हेमंत और आप सब लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम आप लोगों के लिए लाए हैं यह रोलैंड का कीबोर्ड जिसका मॉडल नंबर है EX30। तो आज हम इस कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और इसको ऑन करके भी दिखाने वाले हैं कि इसमें क्या क्या फंक्शन है और क्या इसकी खासियत है, और इसकी प्राइस भी हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए दिखाते हैं आपको। यहाँ पर रोलैंड का लोगो है। यहाँ पर रोलैंड अरेंजर कीबोर्ड EX30 जो इसका मॉडल नंबर है यहाँ मेंशन किया हुआ है। यहाँ पर इसकी कुछ एड्रेस वगैरह जो कंपनी का है, रोलैंड कॉरपोरेशन, यहाँ पर दिया हुआ है। तो चलिए देखते हैं और इस कीबोर्ड में क्या कुछ दिया हुआ है। यहाँ पर इसकी कुछ सीरियल नंबर, हाँ देखिए, और यहाँ पर इसकी एड्रेस, मॉडल नंबर और इसकी प्राइस है MRP जो 20,900 दी हुई है इसमें। तो चलिए अब हम आपको कीबोर्ड दिखाते हैं क्या है कैसा है। तो चलिए देखते हैं। हमारा कीबोर्ड बाहर आ चुका है। तो हमको इसके साथ में एक इसका पावर एडाप्टर मिल जाता है। ये देखिए पावर एडाप्टर है जो कि 12 वोल्ट का है, और इसमें एक अपना जो नोटेशन स्टैंड है हमको वो मिल जाता है, और बाकी कुछ नहीं है इसके साथ। तो चलिए देखते हैं। ये हमारा कीबोर्ड है जो कि काफ़ी ही अच्छी दिखने में लग रही है। तो इसका कलर भी काफ़ी अच्छा है। तो देखिए क्या है इसमें। तो यह सेम EX20 की तरह दिया हुआ है, बस कलर में चेंज है। वॉल्यूम नाब है यहाँ पर, कि पावर स्विच और स्केल ट्यूनर, ये सभी चीज़ इसमें है। तो आप लोगों ने देखा ही होगा। तो काफ़ी अच्छी कीबोर्ड लग रही है देखने में। यहाँ पर सारी टोन्स, जो कौन से टोन किस नंबर पे है यह मेंशन किया हुआ है। और यहाँ पर स्टाइल है जिसकी संख्या है 347 स्टाइल है इसमें, और यहाँ पर 706 वॉइस है। तो ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी लगी मुझे। तो इसकी कीज की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पर ये हमारा मिल जाता है पिच बेंडर। तो पिच बेंडर काफ़ी अच्छा है। तो चलिए पीछे देख लेते हैं पीछे क्या कुछ दिया हुआ है इसमें। तो पीछे हमारा ये रोलैंड का लोगो है। यहाँ पर एक EX20 से कुछ अलग USB का ऑप्शन मिल जाता है। ये हमारा मीडिया आउटपुट है। ये हमारे हेडफोन्स के लिए हैं, और ये दो ऑक्स आउटपुट है, लेफ्ट और राइट का। और इसमें एक अलग से माइक भी आप लगा सकते हैं। ये 12 वोल्ट एडाप्टर का है और ये सस्टेन के लिए है हमारा। तो ये काफ़ी ही अच्छा कीबोर्ड लगा इस प्राइस रेंज में। तो चलिए इसको ऑन करके देखते हैं। तो देखिए हमने अपना एडाप्टर वो कनेक्ट कर लिया है। अब हम इसमें पावर स्विच ऑन करते हैं। तो देखिए हमारा कीबोर्ड ऑन हो चुका है, और इसमें सबसे पहला है ग्रैंड पियानो। यहाँ से वॉल्यूम थोड़ा बढ़ा लेते हैं। देखिए काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी है। तो इंडियन कैटेगरी में जाते हैं। तो देखिए इंडियन कैटेगरी है हमारा 424 से हमारा
जो इंडियन कैटेगरी है, फर्स्ट में हारमोनियम। काफी अच्छी क्वालिटी है। देखते हैं हारमोनियम 2। इसकी भी क्वालिटी काफी अच्छी है, बहुत अच्छी क्वालिटी है। हारमोनियम 3 है, सितार है। सितार की क्वालिटी भी काफी अच्छी है। सितार 2 है, क्लासिकल है सितार। देखिए सितार का ये है, तानपुरा है अपना, इसको आप रियाज के लिए यूज कर सकते हैं। देखिए ये काफ़ी अच्छी तानपुरा, इसमें तानपुरा ये सरोद है। सरोद काफ़ी ही मेलोडियस साउंड आता है इसका, सरोद का। काफ़ी अच्छी इसका है, इसकी संतूर है और संतूर 2 है। इसमें 2-3 प्रकार काफ़ी अच्छी है। ये तबला किट है, ये फ्लूट है। बहुत अच्छी क्वालिटी है फ्लूट की भी। तो ये कीबोर्ड, वैसे कीबोर्ड मुझे बजानी नहीं आती, बस आपको लोगों को दिखा रहा हूँ। तो चलिए काफ़ी अच्छी है। तो आप इसे सोच रहे हैं कम बजट में 20-22 हज़ार में, तो आप इसको आसानी से ले सकते हैं। और ये बैटरी से भी चलती है। तो बैटरी से चलाने के लिए हम आपको पीछे दिखाते हैं क्या है, कैसा है, कितना बैटरी लगता है इसमें। तो आप ये देखिए, यहाँ पर इसकी कुछ डिटेल्स हैं दी हुई है। बस वही है, एडाप्टर, मॉडल नंबर, और इसमें सेल लग जाता है LR। इसमें AA साइज की बैटरी लगती है। तो बैटरी ये देखिए, इसमें 6 बैटरी लगती है। आप देखिए यहाँ पर 6 बैटरी आप इसमें यूज कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। धन्यवाद।